उज़्बेकिस्तान में कफ सिरप पीने से 18 बच्चों की मौत हो गई। उज़्बेकिस्तान के हेल्थ मिनिस्टर का दावा है कि 18 मरने वाले बच्चों ने इंडियन कंपनी का कफ सिरप पी लिया था। जी हाँ, मिडिल ईस्ट का देश उज़्बेकिस्तान से एक दर्दनाक खबर सामने आ रही है। इस कंपनी का नाम है डॉकवन मैक्स सिरप। इस कफ सिरप को इंडियन कंपनी मैरियन बायोटेक लिमिटेड ने बनाया था। लैब की जब जांच की गई तो ये पाया गया कि सिरप में गंदी एथिलीन ग्लाइकॉल थी। इस पूरे मामले पर कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने ट्वीट भी किया। जयराम रमेश ने ट्वीट करते हुए लिखा, मेड इन इंडिया कफ सिरप बेहद जानलेवा है। पहले गाम्बिया में इसे पीने से 70 बच्चों की मौत हो गई थी। अब उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चों को इस सिरप ने मौत के घाट उतार दिया। मोदी सरकार को इस दवाई कंपनियों पर तुरंत कंट्रोल करना चाहिए और सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत पर मीडिया में कई तरह के रिपोर्ट्स छपे हैं। इन रिपोर्ट्स में पता चलता है कि डॉकवन मैक्स खांसी की दवाई बिना डॉक्टर की सलाह पर ज्यादा क्वांटिटी में ली गई थी। उज़्बेकिस्तान के हेल्थ मिनिस्टर ने कहा है कि 21 बच्चे सांस लेने की दिक्कत से जूझ रहे थे। उन्होंने नोएडा के मैरियन बायोटेक की बनी कफ सिरप डॉकवन मैक्स सिरप लिया था, जिससे उनमें से 18 की मौत हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन उज़्बेकिस्तान के अधिकारियों से बातचीत कर रही है। बच्चों की मौत की जांच हो रही है। हालांकि डॉकवन मैक्स की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी मैरियन बायोटेक और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने इस पूरे मामले पर अभी तक कुछ भी नहीं कहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस साल के शुरुआत में गाम्बिया में 70 बच्चों की मौत की खबर आई थी। इसके पीछे भी भारतीय दवा ही कारण था। अब इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है, इस कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और हेल्थ लाइव को सब्सक्राइब जरूर कर लें।